हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश वर्ड स्नीजिंग की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। स्नीजिंग की हिंदी में मतलब है छींक आना। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस वर्ड की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल, हर थ्रोट वाज सोर एंड शी वाज स्नीजिंग एंड कॉफिंग। इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उसके गले में खराश थी और वो छींक और खांस रही थी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। बीन स्नीजिंग ऑल डे। इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है दिन भर छींक आती रही। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। दिस आर एक्सप्लेड अलोंग विथ म्यूकस बाय द स्नीजिंग ऑफ द होस्ट। इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है ये मेजबान के सीखने से बलगम के साथ बाहर निकल जाते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। थैंक यू फॉर योर प्रॉम्प्ट आंसर ऑन स्नीजिंग आफ्टर शॉट्स। इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है शॉट्स के बाद सीखने पर आपके त्वरित उत्तर के लिए धन्यवाद। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ स्नीजिंग की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश वर्ड हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।